अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, खुश होंगे, आइंदा भी खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आज मैं बनाने लगी थी अपने रिश्तेदारों के लिए दावत। तो यहाँ मैं आप लोग के साथ पहले शेयर करूँगी मटन की रेसिपी, मटन कौरमा की रेसिपी बहुत ही मज़ेदार बनती है और बहुत ही इजी वे से बनती है। और मैं आपके साथ थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी का मटन कौरमा बनाने लगी हूँ, तो वो आपके साथ रेसिपी शेयर करूँगी। या मेरे पास मटन था 5 किलो, और 5 किलो मटन के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 1 किलो प्याज लिया है। 1 किलो प्याज को जो है ना पहले मैंने ब्लेंड कर दिया। यहाँ एक मैं आपको एक टिप देती हूँ, बहुत ही अच्छी टिप है कि अगर आपने प्याज को ग्राइंड करना होता है ना, तो वो इस तरीके से मशीन चलती नहीं है। पानी वगैरह कुछ लोग ऐड कर लेते हैं, लेकिन पानी से जो है प्याज फिर जल्दी गोल्डन नहीं होता। तो आपने इसके अंदर ऑयल ऐड कर लेना है, क्योंकि ऑयल तो वैसे भी आपने तड़के में ऐड करना ही है, तो वो आप प्याज में ऐड कर लेना, तो फिर ईजी रह जाता है। इससे ये कि आपका प्याज जो है अच्छे से ब्लेंड भी हो जाता है, और आपका तड़का जो है वो जब आप तड़के में ऐड करते हैं ना प्याज को, तो प्याज भी जल्दी गोल्डन हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लेता। पानी अगर आप ऐड करेंगे प्याज में तो फिर वो ब्राउन होने में बहुत टाइम लगाता है, और कुछ लोग ब्राउन करते भी नहीं है, फिर वो मीठा रह जाता है। सफ़ेद वाला जो प्याज होता है ना, कच्चा प्याज, वो मीठा रह जाता है तड़के में, सालन में, और फिर बुरा लगता है। इसलिए फिर हमने इसको ऑयल ऐड करके, यहाँ मैं आपको क्वान्टिटी बता देती हूँ। 5 किलो मेरे पास मटन था, 1 किलो मैंने इसमें प्याज ऐड किया, और 1 किलो ही मैंने जो है ना इसमें ऑयल ऐड किया। थोड़ा थोड़ा करके जो ऑयल था मैंने ब्लेंड करने में ऐड कर दिया था, जो बाकी पैकेट में बचा था वो मैंने इस तरीके से तड़के में ऐड कर लिया था। तो फुल जो है ना मैंने 1 किलो ऑयल ऐड किया है, 1 किलो प्याज ऐड किया, और 5 किलो मटन था। ठीक है, ये सारी चीज़ें जब ब्राउन हो गया था ना हमारा प्याज, उसके बाद में हमने मटन को ऐड कर दिया था। मटन को हम अच्छे से भून लेंगे, और उसके बाद हम टमाटर लेंगे। टमाटर यहाँ मैंने 1.5 किलो लिए थे। ठीक है, 5 किलो मटन के लिए मैंने 1.5 किलो यहाँ टमाटर लिए हैं। उनको थोड़ा थोड़ा करके मैंने ब्लेंड कर दिया था। ब्लेंड करके आपने फिर मटन जब थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा मटन का, तो आपने जो है ना उसमें टमाटर इसमें ब्लेंड करके इसमें जो है ना ऐड कर देना है। फिर इसको अच्छे से पका लेना है। इसके बाद बारी है अदरक लहसुन की। अब अदरक लहसुन हम लेंगे, तकरीबन पाव था अदरक लहसुन, वो भी मैंने इसी के अंदर जो है ना ब्लेंड करके तो इसके अंदर मैंने ऐड कर दिया था। अच्छा, मैं सारी चीज़ें ब्लेंड इसलिए कर रही हूँ क्योंकि जो ब्लेंड की हुई चीज़ें होती है ना, उससे हमारा जो मटन कौरमा का जो मसाला है बहुत अच्छा बनता है, बहुत ही अच्छी ग्रेवी बनती है। अगर आप साबुत इस तरीके से चीज़ें डाल लेंगे ना, तो चाहे आप उसको जितना भी पका लें, फिर उस तरीके का आपका सालन नहीं बनता, उस तरीके की जो ग्रेवी है वो नहीं होती उसके अंदर। ठीक है, तो मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट भी जो है इसके अंदर ब्लेंड करके ऐड कर दिया। अब स्पाइसेस की बारी आती है। स्पाइस भी मैंने यहाँ ले लिया जी। 5 टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च ली थी, 5 टेबलस्पून दड़ा मिर्च ली थी, और 5 टेबलस्पून ही मैंने सॉल्ट के लिए थे। और उसके बाद जो है मैंने अचारी गोश्त मसाला जो होता है ना, अचारी चिकन मसाला, वो इसमें मैंने 2 पैक ऐड किए थे। ठीक है, मैं क्योंकि पर केजी के लिहाज से मैंने चीज़ें इसमें ऐड की हैं। मैं 1 केजी में 1 टेबलस्पून ही सॉल्ट ऐड करती हूँ, और 1 टेबलस्पून ही कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करती हूँ। इसलिए मैंने 5 केजी में 5 टेबलस्पून के हिसाब से सारी चीज़ें डाली। ठीक है, और एक्स्ट्रा मैंने इसमें जो है अचारी गोश्त मसाला ऐड किया। अचारी गोश्त मसाला मैंने 2 पैक ऐड किए हैं, क्योंकि अचारी गोश्त मसाले से जो है ना मटन का जायका बहुत अच्छा आता है। कौरमा कोई भी हो, चिकन हो, बीफ हो या मटन हो, जो है अचारी गोश्त मसाले से नेशनल वालों का लिया है मैंने, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपका जो कौरमा है वो कैसा बना है। ठीक है, और ये देखिए जी, तकरीबन आधा घंटा मैंने इसको पकाया। आधे घंटे के बाद ये किस तरीके का बना है, बहुत ही मज़ेदार स्पाइसी किस्म का हमारा जो मटन कौरमा था यहाँ रेडी हो गया। अगर आपको मटन कौरमा इस तरीके का चाहिए तो आप यहाँ इसको डन कर सकते हैं। यहाँ हमारा मटन था जो था ना वो गल चुका था, तकरीबन 80% गल चुका था। आप इसमें गार्निशिंग के लिए चीज़ें ऐड करके ना आप इसको बस उतार दें चूल्हे से। ठीक है, लेकिन मुझे यहाँ थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करना था, क्योंकि चावलों के साथ भी सर्व करना था, मैंने नान वगैरह के साथ भी सर्व करना था, तो मुझे थोड़ा सा पानी वाला चाहिए था। इसलिए मैंने इसमें अपने हिसाब से पानी 1.5 लीटर तकरीबन पानी मैंने इसमें ऐड किया था। ठीक है, और आपने अगर इसी तरीके से उतारना है तो आप उतार लें। बहुत ही लाजवाब किस्म का मज़ेदार सा मटन कौरमा रेडी हो जाता है। ठीक है, आपने थोड़ा सालन वाला रखना है तो अपने हिसाब से थोड़ा सा पानी ऐड कर लें। तो यहाँ हमारा मटन कौरमा जो था वो तकरीबन रेडी हो चुका था। बहुत ही मज़ेदार खुशबू थी इसकी, यकीन करें इतना कोई मज़ेदार डिलीशियस किस्म का बना था। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बिल्कुल देगी स्टाइल में बनता है, शादियों वगैरह में जिस तरीके का आप खाते हैं ना उस तरीके का
का बनता है, बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ नेक्स्ट हमारी रेसिपी थी रशियन सैलड की रेसिपी, आप इसको वाइट सॉस पास्ता भी कह सकते हैं। तो ये देखिए मैंने सारे फ्रूट्स इसमें ऐड किए हैं और मैक्रोनी ऐड किया है और वेजिटेबल्स में मैंने इसमें मटर ऐड किए हैं। और वेजिटेबल्स में आप इसमें जो है ना गाजर भी ऐड कर सकते हैं, आलू भी ऐड कर सकते हैं। मैंने वो चीज़ें ऐड नहीं की, मैंने सिर्फ यही चीज़ें ऐड की हैं। वेजिटेबल में सिर्फ मटर थे और मैक्रोनीज थी, यहाँ मैंने बॉईल की हुई थी। और उसके बाद यहाँ मैंने जो सीजनल फ्रूट्स हैं वो सारे ले लिए थे, तकरीबन यहाँ केले थे, आड़ू थे, सेब थे, वो सारी चीज़ें कट करके, अंगूर थे, वो ऐड कर दिए इसके अंदर मैंने। उसके बाद मैंने मलाई यहाँ 3 पैक ली थी और मायोनीज़ का 1 बड़ा पैक लिया था। उसके बाद मैंने यहाँ 3 टेबल स्पून यहाँ मैंने जो है ना काली मिर्च इसमें ऐड की थी और हाफ कप इसमें मैंने चीनी का ऐड किया था। चीनी इतना ज़्यादा आपने ऐड नहीं करनी है, ठीक है। मैं अगर 1 बाउल बनाऊँ ना तो इसमें चीनी सिर्फ 1 टेबल स्पून या 2 टेबल स्पून ऐड करती हूँ। तो यहाँ मैंने हाफ जो है ना कप ऐड किया था, क्योंकि मेरे पास रशियन सैलड बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में यहाँ मैंने बनाया था। तकरीबन 4 बाउल यहाँ मेरे जो रशियन सैलड के थे वो बने थे, ठीक है। और इसको फिर जो है ना एक बिल्कुल परफेक्ट टेस्ट देने के लिए मैंने यहाँ जो है ना हाफ टेबल स्पून सॉल्ट का इसमें ऐड किया था। अगर आपने 1 बाउल बनाना है तो इसमें 1 पिंच बिल्कुल थोड़ा सा आपने इसमें सॉल्ट ऐड करना है। तो मेरे पास बहुत सारा ज़्यादा था, क्वांटिटी आप देख ही सकते हैं, तो उस हिसाब से मैंने हाफ टेबल स्पून इसमें सॉल्ट भी ऐड किया था। तो यहाँ मेरा रशियन सैलड भी बहुत ही परफेक्ट किस्म का मज़ेदार सा वाइट सॉस पास्ता भी मेरा जो था वो रेडी हो गया था और मेरा सालन भी यहाँ रेडी हो गया था। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और रशियन सैलड मेरा तो फेवरेट है, आप भी एक दफ़ा ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको कैसा लगा, ठीक है। आपके बच्चे भी यकीन करें बहुत पसंद करेंगे और मेहमानों के लिए तो बहुत ही अच्छी डिश है, यूनिक सी डिश है, मेहमानों को तो हमेशा पसंद आती है ये वाली डिश। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल पे जो नए हैं वो काइंडली सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और यहाँ जो है ना मैंने चावल भी मंगवाए थे, चावल भी थे मेरे पास और बोतलें वगैरह और सैलड वगैरह था। मैं सारी चीज़ों की जो है ना वीडियो शूट नहीं कर सकी क्योंकि मेहमान बहुत ज़्यादा थे। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।